ये भी निकालो, ये भी निकालो। पहले वो दो ना, पहले वो दो। उसके रंग बिरंगी चीज है ना। अच्छा चीज दी यार तुम लोगों ने, थोड़ी अच्छी रहेगी मुझे। हमने एजुकेशनल टॉय था। क्या आंसू तो पूछो। क्या है यादी? आयत ये क्या है? ये क्या है? ये रो रही थी हाँ बच्ची। ये क्या है? What is this? लो। No. And what is this? It is? खाओ। बेटा इसमें खाओ ही नहीं है लेकिन ये है ना खाओ। ये गधा खाओ है। इतना प्यारा खाओ। खाओ अच्छी क्वालिटी का है ये। आई अरे इम्तियाज में एग्जाम में हमने कोई 1 घंटा स्पेंड करके ऐसी? निकाली है चीजें ये सारी। इसको रखो, उसको निकालो। काऊ। और ये व्हाट इज दिस नाउ? हाँ बोला ही नहीं। चल गुर्रम चल गुर्रम कहते हैं मलयालम लैंग्वेज इट इज अ शीप। नहीं इन्होंने उसको घोड़े को sheep. Yes, it is cow. चाचा गुला। It is sheep. It is ये क्या है? शीप बाबा। आपकी गाड़ी। बोल दिया इसने। नहीं नहीं बंद हो गया, बंद है। लॉक किया उसने, सही किया, लॉक ही किया। दूसरी चीज भी बड़ी काम की है। ये देखो खा ले हम दूसरा।